साथियों, आप देख रहे होंगे कि इस समय कोरोना के मरीज बड़ी तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। इसलिए साथियों, आप जो कोरोना की गाइडलाइंस हैं उनका पूरी तरह पालन करें, खुद भी सुरक्षित रहें और दूसरों को भी सुरक्षा प्रदान करें। लेकिन साथियों, आजकल हम देखते हैं कि यदि किसी को नॉर्मल कोर्स में सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी या गले में खराश हो जाए तो साथियों वो घबरा जाता है। उसे समझ में नहीं आता कि ऐसी दशा में वो क्या करे और कहाँ जाए, क्योंकि चारों तरफ उसे कहीं सहारा नहीं दिखता। साथियों, यदि आपको सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, गले में खराश इस प्रकार के लक्षण हैं तो हम आपको बतलाएंगे क्या करना है। पहले मैं जो कोविड का वायरस है उसके विषय में कुछ आपको जानकारी दूंगा। साथियों, आजकल देखा गया है हॉस्पिटल्स में जब मरीजों से बातचीत हुई तो ये जानकारी निकलकर सामने आई कि ये जो कोविड-19 का वायरस है अब ये भी धोखा देने लगा है, छलावा करने लगा है। साथियों, जब बातचीत हुई तो जानकारी मिली कि कई मरीजों को RT-PCR जांच उनकी निगेटिव मिली, लेकिन साथियों उनके लक्षण ऐसे थे कि उससे संदेह था कि इनको कोरोना हुआ होगा। और ऐसी दशा में जब इनका ब्रोंकोस्कोपी किया गया, इनकी फेफड़ों की जांच की गई तो वहां पर यह वायरस छिपा हुआ मिला। पहले 5 से 7 दिनों में यह वायरस मरीजों में निमोनिया पैदा कर रहा था। अब साथियों, कुछ मामलों में यह 1 से 2 या 3 दिनों में ही निमोनिया पैदा कर देता है, लेकिन कुछ मामलों में यह फेफड़ों में छिप जाता है और फेफड़ों में धब्बा बनाने लगता है। साथियों, चेस्ट यानी छाती के एक्सरे व CT स्कैन में फेफड़े में रुई के फाहे जैसे धब्बे पाए गए। साथियों, डायरिया, चकत्ते, शरीर में चिकनगुनिया जैसा दर्द, कुछ ऐसे नए लक्षण भी सामने आए। कई लोगों में RT-PCR निगेटिव आई। ये एक प्रकार का टेस्ट होता है, पर फेफड़ों के अंदर वायरस की कॉलोनी जैसी बनी हुई पाई गई। साथियों, इस समय आप देख रहे हैं कि ये कोविड का फैलाव बड़ी तेजी से हो रहा है। तो साथियों, आप अपनी सुरक्षा के लिए कुछ सामान्य से यंत्र हैं, उनको आप अपने घर में अवश्य रखें। साथियों, पहला है बुखार नापने का थर्मामीटर। आजकल डिजिटल थर्मामीटर आते हैं। साथियों, आप देखें कि आपके घर में थर्मामीटर है या नहीं है, और इसका प्रयोग करने के बाद इसको अच्छे तरीके से इसकी सफाई करें ताकि इसमें जर्म्स ना रहें। साथियों, अगर कोई सामान्य प्रकार से सर्दी, जुकाम, बुखार और खांसी से पीड़ित हो गया है तो आप घबराएं नहीं, आप चिकित्सक से सलाह लें। लेकिन आप ये कर सकते हैं कि अगर मरीज घर में है तो उसकी कम से कम 4 बार थर्मामीटर से उसका बुखार यानी फीवर उसकी नाप करें और कॉपी में लिखें। दूसरा है साथियों ऑक्सीमीटर। ये ऑक्सीमीटर आपने देखा होगा, जब आप जाते हैं तो आपकी उंगली में एक छोटा सा यंत्र लगा करके उसकी जांच की जाती है। ये साथियों छोटा सा यंत्र है, आप अपने घर में रखें और उंगली में लगाकर अपने शरीर की ऑक्सीजन की मात्रा दिन में 4 बार निश्चित समय में इसकी माप करें और कॉपी में लिखें। साथियों, ये 95% से ऊपर होना चाहिए।
अगर ये लगातार घट रहा है तो ये एक चिंता का विषय है, क्योंकि अगर ये अधिक घटा और ये 60 के नीचे आया तो सांस में आपको बेहद तकलीफ होगी सांस लेने में। इसलिए ये 95% से ऊपर ही होना चाहिए। तीसरा साथियों, आजकल बीपी मशीन मिलती है, उसमें बहुत कुछ नहीं करना पड़ता। डिजिटल बीपी मशीन मिलती है, उसको भी आप अपने घर में रखें और दिन में 4 बार निश्चित समय में बीपी की जांच करें, कॉपी में लिखें। ये 90 यानी 90 और 130 के बीच में होना चाहिए। साथियों, चौथा है, आप भाप की मशीन आपको बाजार में मिल जाएगी। भाप की मशीन को भी घर में रखें और अगर ऐसा कोई मरीज है सर्दी जुखाम बुखार और खांसी का, तो दिन में 2 बार आप नियमित रूप से इस मशीन के माध्यम से उसे भाप दिलवाएं। साथियों, आप ठंडा पानी न पिए, गुनगुना पानी पिए। दिन में 1 बार नींबू की शिकंजी का प्रयोग करें और गिलोय और अदरक का काढ़ा दिन में 2 बार अवश्य पिए। साथियों, अपने को क्वारंटाइन करें, आप अपनी जांच कराएं और चिकित्सक से परामर्श लें। लेकिन साथियों, यदि इसमें समय लगता है तो आप कुछ दवाएं अपने पास आप रख सकते हैं और उनका इस्तेमाल करें। साथियों, पहली दवा है कालपोल 500 mg की। यह साथियों पैरासीटामॉल है, बुखार की दवा है। इस कालपोल 500 mg को आप सुबह दोपहर शाम 3 टाइम आप ले सकते हैं। दूसरी दवा है साथियों एटीएम 500 mg। एटीएम 500 mg tablet is an antibiotic used to treat various types of bacterial infections of the respiratory tract, ear, nose, throat, lungs, skin and eye in adults and children. साथियों, थर्ड मेडिसिन इज जिनसेट। तीसरी दवा जिनसेट है। ये साथियों जिनसेट टेबलेट बिलोंग्स टू ए ग्रुप ऑफ मेडिसिन called antihistamines. It is used to treat various allergic conditions such as high fever, conjunctivitis and some skin reactions and reactions to the bites and stings. It relieves water eyes, runny nose, freezing and itching. तो साथियों, आप कालपोल 500 mg पैरासीटामॉल ये 3 बार सुबह दोपहर शाम, एटीएम 500 mg ये सुबह शाम और जिनसेट सुबह शाम। आप साथियों जब तक आप चिकित्सक के पास नहीं जाते हैं तब तक आप इन दवाओं का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो हो सकता है आपको कोविड ना हुआ हो, आपको गंभीर लक्षण ना हो और आप 3 दिनों में इन दवाओं से आपको फायदा हो और आप ठीक हो जाएं। लेकिन साथियों इन दवाओं को 3 दिन तक इस्तेमाल ही करें, इससे अधिक इस्तेमाल ना करें, क्योंकि 3 दिनों में आपको ये महसूस हो जाएगा, आपको ये आभास हो जाएगा कि इन दवाओं से आपको 100% फायदा हुआ है। और अगर आपको बिल्कुल फायदा नहीं होता है तो आप अवश्य किसी भी तरह से आप चिकित्सक से परामर्श लें और अपने आप को दिखलाएं। साथियों, इस प्रकार से ऐसी महामारी के समय आप अपना धन भी बचा सकते हैं। कम परिश्रम से आप घर पर रहकर आप कर सकते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि यदि आपको सर्दी जुखाम बुखार खांसी खराश गले में दर्द है तो आप क्वारंटीन रहें, अपना टॉयलेट अलग इस्तेमाल करें, अपने कपड़े और तमाम चीज़ों को
आप उनकी साफ सफाई धुलाई खुद अपने आप करें और इस बात का ध्यान रखें कि कोई दूसरा व्यक्ति आपसे इफेक्टेड ना हो। साथियों, अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।